मॉर्निंग गाइस। आज 12 बजे के आसपास मेरा अमेज़न से डिलीवर हुआ 2 प्रोडक्ट आ गया है। ये 2 प्रोडक्ट आज सुबह सुबह डिलीवर हो गया था। इसके अंदर है एक अमेज़न बेसिक का आपका VGA केबल, और इसके अंदर है एक SSD। ठीक है, तो ये दो अनबॉक्स करूँगा। तो बेसिकली मेरा जो आप शायद देख पा रहे हैं, नहीं देख पा रहे हैं, कैमरे में जस्टिफाई नहीं हो रहा है यहाँ पर, मतलब बहुत हेजी से आ रहा है पिक्चर। मैं जो बाज़ार से ख़रीदा था 100 रुपया दे के VGA केबल, उसमें अच्छे से काम नहीं कर रहा है, इसलिए मैं अमेज़न बेसिक का ख़रीदा है देखने के लिए ये काम करता नहीं करता। अगर नहीं करता इसको मैं रिटर्न कर दूँगा। तो वैसे अनबॉक्सिंग करेंगे अभी हम, तो आगे वीडियो देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं इसको अनबॉक्सिंग। तो आपके सामने ही पहले बार अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ, ऐसे नहीं कि पहले मैं कर चुका हूँ। तो निकल गया, उसके अंदर एक क्या है, वार्निंग कार्ड वगैरह कुछ है। प्लीज़ स्विच ऑफ ऑल हार्डवेयर डिवाइस, कनेक्टिंग डिस्कनेक्टिंग केबल। मतलब इसके अंदर बताया जा रहा है ये पूरा जो सिस्टम है स्विच ऑफ करके कनेक्शन ऑफ करके तो ही लगाने के लिए, ऐसे ऐसे कुछ बताया जा रहा है। तो इसके अंदर जस्ट यही था और कुछ नहीं है, एक सेफ्टी इंस्ट्रक्शन था और एक केबल था। तो गाइस एक केबल जो था, जो अमेज़न पर दिख रहा था 6 फुट का था, यहाँ पर भी लिखा है 6 फुट 1.8 मीटर। ओके, तो इसका जो क्वालिटी है बहुत ही मोटा है, क्वालिटी बहुत बहुत अच्छा लग रहा है पकड़ के, बहुत प्रीमियम फील हो रहा है। तो अभी खोल लेते हैं। काम करते बहुत इसके भी लगा के देखते हैं प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं होता है। तो मतलब 6 फुट का तो है ही, ठीक है, बहुत ही लंबा है। इसका एक मिनट अरेंज करना मुश्किल हो जाता है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है वायर जो है। इसका वायर क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। अमेज़न, यहाँ पर अमेज़न बेसिक का ब्रांडिंग है, इस यहाँ पर भी है, यहाँ पर कसने के लिए दो की लिया हुआ है। यहाँ पर कवर है पूरा, यहाँ पर पूरा कवर दिया हुआ है। तो निकालते इसको। ये जो पोर्ट है गोल्ड प्लेटेड है, ये गोल्ड प्लेटेड है, ठीक है। इसका क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। 389 शायद दाम लिया था, प्राइस लिया था इसका। मैं डिस्क्रिप्शन में आपका लिंक दे दूंगा। बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे, अभी चेक करने का बारी है, ठीक है। ऐसे में आप खरीद सकते हो, बाज़ार में जो 100 रुपये का आता है वो चल जाता है, ठीक है, लेकिन कई बार वो किसी किसी कंप्यूटर में सपोर्ट नहीं करता, क्योंकि जो ये जो पोर्ट है ना, इसका कोई दिक्कत आता है बाज़ार वाला में, जो 100 रुपये में जो मिलता है।
तो अभी चेक करते हैं, चेक करके आप लोगों का फीडबैक देते हैं, और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो गाइस अभी जाके कंप्यूटर का जो प्रॉब्लम आ रहा था डिस्प्ले में, वो सॉल्व हुआ। ठीक है, टॉरेंट खुल गया। तो अभी जाके अभी कोई दिक्कत नहीं आ रहा है, मतलब हालांकि प्राइस थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन मैं सेटिस्फाई हो गया पूरा। मतलब कंप्यूटर है, उसके अंदर अगर मतलब अच्छे से कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, बहुत डिस्टर्ब फील होता है। तो अभी ठीक चल रहा है, ठीक है, तो देख सकते हैं ठीक चल रहा है, अभी दिख रहा है वो। तो गाइस आप ये ले सकते हैं, आपके पास अगर बजट है 389 का, मैं नीचे लिंक दे दूंगा। आपके पास बजट है तब ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। पीछे लाइट आ रहा है इसलिए ऐसा हो रहा है। अभी आपको दिखाएंगे जो मैं 100 रुपये से लिया था 2 दिन पहले ही, उसका मैं दिखाऊंगा। जो 100 रुपया वाला लिया था विजय केबल, वो आज जो अमेजोन बेसिक का जो है, इसका दोनों का कंपैरिजन करेंगे। अभी गाइस जो पुराना वाला था मेरा, जो क्या 2 दिन पहले ही खरीदा था, वो है ये। इसका क्वालिटी अब देखिए, 100 रुपये लिया था। वायर बहुत मतलब पतला है इसका। इसका पोर्ट का देखिए, अंदर में आपका कैमरा में शायद नहीं दिख रहा है, अंदर में उतना अच्छा क्वालिटी का पिन नहीं है, थोड़ा सा रास्टी है, देख पा रहे शायद। और ये नॉर्मल टीन का है, ठीक है, स्टील भी नहीं है, टीन का है, क्योंकि यहाँ पर रस्ट दिख रहा है मुझे। ठीक है, देखिए ये उतना अच्छा नहीं है। आपको अगर कंप्यूटर चलाना है, थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्ट कीजिए तो लॉन्ग टाइम तक चलेगा। इसका पहले एक था मेरे पास, वो बहुत अच्छा था, लेकिन वो अभी नहीं रहा, ख़राब हो गया, मतलब चूहे ने काट दिया। तो जो भी है, इसका मतलब बहुत ही बेकार का है। मेरा 100 रुपये वेस्ट हो गया। 100 रुपये नहीं, यहाँ पर 389 लगा, वहाँ पर 100 रुपये, मतलब 489 खर्चने के बाद फाइनली मेरा पिक्चर क्वालिटी ठीक हुआ। तो आप ऐसा गलती दोबारा ना करें, डायरेक्ट ही खरीद लीजिए जो अच्छा वाला है। अमेजोन बेसिक का ही लेना है, कोई बात नहीं है, बहुत और अच्छा मिलता है। एक्चुअली इसका कोई प्रॉपर ब्रांड नहीं होता है, इसलिए दिक्कत है ना। जैसा ये डेल का है मॉनिटर, ठीक है, ये कैबिनेट जो है जेब्रॉनिक्स का है, ठीक है, इसका जो डीवीडी राइटर है इसका सैमसंग का है। हम लोग का पता है इसके अंदर जो प्रोसेसर है, आपको पता है इंटेल और एएमडी बनाता है, ठीक है। ये जो हार्ड ड्राइव है ये सीगेट का है। ऐसा इसका कोई ब्रांड नहीं होता है, इसलिए कौन सा ब्रांड क्या क्लेम करता है, क्या क्या मिलता है, पता नहीं चलता है। तो आपको लेना है तो थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी का लीजिए। एक ही जब अमेजोन का ब्रांड का ठापा है इसके अंदर जो मैं लिया हूँ, वो इसलिए लिया हो क्योंकि अगर कोई दिक्कत है तो मैं बोल सकता हूँ ना, ये अमेजोन का है, काम नहीं कर रहा है। तो कोई कहीं भी बड़ा ब्रांड ऐसे नहीं करता है, क्वालिटी के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता बड़ा ब्रांड। लेकिन ये जो 100 रुपये का है, ये उसका बनाने में 10-20 रुपये लगा होगा और 100 रुपये में बेच दिया। प्रॉफिट तो इनका हो गया, लेकिन कस्टमर का क्या हुआ? कस्टमर का कुछ भी नहीं हुआ, पैसा वेस्ट हो गया बस, और कुछ नहीं। तो उसके यही तक है वीडियो। आपका अगर कोई सोच विचार है तो कमेंट में बोलिए, कमेंट कीजिए मुझे वीडियो पर, और वीडियो का थोड़ा लाइक शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए जिसके पास जो कंप्यूटर यूज़ करता है, जो इसका परेशानी हो रहा है, जो पिक्चर क्वालिटी लेके, मतलब जिसका क्या बोले, उसका हिंदी में क्या कहता है पता नहीं, बेंगोली में उसका झिझिर करता है ठीक है, जो भी है। तो मैं बंगाली हूँ, हिंदी मुझे थोड़ा मतलब उतना हिंदी में थोड़ा दिक्कत हो सकता है आप लोगों का समझने के लिए।
तो जो भी है वीडियो यही तक है, अगले वीडियो लेके आऊँगा बहुत जल्द। थैंक यू।